हेलो दोस्तों। हिचकी आने पर 9 ऐसी असरदार दवाई जो आपको अपने घर में ज़रूर रखनी चाहिए। हिचकी में वेरेट्रम अल्बम 30 या आर्सेनिक 30 पहले सेवन करना चाहिए। इससे फ़ायदा ना हो, कान बंद, हिचकी के साथ मेचली आदि लक्षणों में बेलाडोना 6, बेहोश अवस्था में जोर जोर से ओकाई या हिचकी आने पर सिकुटा 3, पेट में अकड़न, दर्द या कनकनी होना और उसके साथ हिचकी रहने पर हायोसियामस 6, हिलने डुलने से तेज हिचकी पैदा हो जाने पर कार्बोवेज 6, भोजन के बाद हिचकी होने पर पल्सटीला 6 या फॉस्फोरस 6, मिचली के साथ हिचकी होने पर और प्यास न रहने पर स्टेपिसेग्रिया 6 फलप्रद है।